रश्मी रथी रामधारी सिंग दिनकर रश्मी रथी किसे कहा गया है? रश्मी रथी का अर्थ होता है एक ऐसा रथ सवार रथी जिसका रथ सूर्य की किर्णों रश्मी का बना हो इस काव्य में रश्मी रथी सूर्य पुत्र कर्ण को कहा गया है क्यूंकि कर्ण का चरित्र सूर्य की किर्णों की तरह पवित्र है और उसकी महानता सूर्य की किर्णों के भाती किसी से छिपी हुई नहीं है अपितु सबके सामने है रश्मी रथी के तृतिय सर्ग में उस समय का वर्णन किया गया है जब पांडव अज्यातवास पूरा कर वापस आ जाते हैं और श्री कृष्ण कौरवों और पांडवों में सुलह करवाने के लिए हस्तिनापुर जाते हैं भगवान शी कृष्ण के कहने पर दुर्योधन पांडवों को पांच गाउं तो नहीं देते उल्टा सैनिकों से उन्हें ही बंदी बनाने को कहा जाता है आगे क्या हुआ आईए सुनते हैं और आनन्द लेते हैं रश्मी रथी के तृतिय सर्ग का जिसका नाम है कृष्ण की चेतावने वर्षों तक वन में घूम घूम बाधा विगनों को चूम चूम सहधूप घाम पानी पत्थर पांडव आए कुछ और निखर सौभाग्यन सब दिन सोता है देखें आगे क्या होता है मैत्री की राह बताने को सब को सुमार्ग पर लाने को दुर्योधन को समझाने को भीशन विध्वन्स बचाने को भगवान हस्तिना पुर आए पांडव का संदेशा लाए दो न्याय अगर तो आधा दू पर इसमें भी यदि बाधा हो तो देदो केवल पांच ग्राम रखो अपनी धर्ती तमाम हम वहीं खुशी से खाएंगे परिजन पर असीन उठाएंगे हम वहीं खुशी से खाएंगे परिजन पर असीन उठाएंगे दुर्योधन वह भी दे न सका आशीच समाज की ले न सका उल्टे हरी को बांधने चला जो था असाध्य साधने चला जब नाश मनुझ पर चाता है पहले विवेक मर जाता है हरी ने भीशन हुंकार किया अपना स्वरूप विस्तार किया डगमग डगमग दिगजडोले भगवान को पित होकर बोले जन्जीर बढ़ा कर साध मुझे हाँ दुर्योधन बांध मुझे यह देख गगन मुझ में लाए है मुझ में विलीन जंकार सकल मुझ में लए है संसार सकल अमरत्व फूलता है मुझ में संघार जूलता है मुझ में उद्याचल मेरा दीप्त भाल भू मंडल वक्ष स्तल विशाल भुज परिधी बंध को घेरे है मैं नाक मेरु पग मेरे है दिप्ते जो ग्रह नक्षत्र निकर सब है मेरे मुख के अंदर दिप्ते जो ग्रह नक्षत्र निकर सब है मेरे मुख के अंदर द्रिगोतो द्रिश अकांड देख मुझ में सारा भ्रमांड देख चर अचर जीव जक्षर अक्षर नश्वर मनुष्य सुरजाती अमर शतकोटी सुर्य शतकोटी चंद्र शतकोटी सरिसर सिंदु मंद्र शतकोटी विष्णु भ्रम्मा महेश शतकोटी विष्णु जल्पती धनेश शतकोटी रुद्र शतकोटी काल शतकोटी दंडधर लोकपाल जंजीर बढ़ा साध इने भू लोक अतल पाताल देख गत और अनागत काल देख यह देख जगत का आदि स्रजन यह देख महाभारत कारण मृत कोट से पटी हुई भू है पहचान पहचान कहां इसमें तू है वितकों से पटी हुई भू है पहचान कहां इसमें तू है अंबर में कुंतल जाल देख अंबर में कुंतल जाल देख पद के नीचे पाताल देख मुठी में तीनो काल देख मेरा स्वरूप विकराल देख सब जन्म मुझी से पाते हैं, फिर लौट मुझी में आते हैं जिववा से कड़ती जुआल सगन, सांसों में पाता जन्म पवन पढ़ जाती मेरी दृष्टी जिधर, हसने लगती है स्रिष्टी उधर मैं जभी मूंदता हूँ लोचन चाजाता चारों और मरन मैं जभी मूंदता हूँ लोचन चाजाता चारों और मरन बांधने मुझे तू आया है बांधने मुझे तू आया है जन्जीर बड़ी क्या लाया है यदि मुझे बांधना चाहे मन पहले तो बांध अनंत गगन यदि मुझे बांधना चाहे मन पहले तो बांध अनन्त गगन सुने को साध न सकता है वा मुझे बांध कब सकता है हित वचन नहीं तूने माना मैं तरी का मुल्य न पहचाना तो ले मैं भी अब जाता हूँ अन्तिम संकल्प सुनाता हूँ याचना नहीं अबरण होगा जीवन जैया की मरण होगा टकराएंगे नक्षत्र निकर बरसेगी भूपर वहनी प्रखर फणशेश नाग का डोलेगा विक्राल काल मूँ खोलेगा दुर्योधन रण ऐसा होगा फिर कभी नहीं जैसा होगा भाई पर भाई तूटेंगे विश्वाण बूंद से चूटेंगे वायास श्रिगाल सुख लूटेंगे सौभाग्य मनुझ के फूटेंगे आखिर आखिर तू भूशाई होगा हिंसा का परदाई होगा थी सभासन सब लोग डरे चुपते या थे बेहोश पड़े केवल दो नर्ना घाते थे धृत्राष्ट विदुर सुख पाते थे कर जोड खड़े प्रमुदित निर्भय दोनों पुकारते थे जय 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 दोनों पुकारते थे जय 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 दोनों पुकारते थे जय जय कर जोनों पुकारते थे जगए झाल जो झाल